खा रही है? नहीं तो कौन खा रहा मिट्टी? मुझे क्या पता। मिट्टी खा रही है? मैं तो नहीं खा ये लगी हुई है ना मुंह पे? एकदम मैं मिट्टी की खुशबू सूंघ रही सी, ता लग गया। मैं मिट्टी नहीं खाई भैया। ये मिट्टी खा रही है प्रभा? नहीं मम्मा, ये भैया झूठ बोल रहे हैं। मैंने मिट्टी नहीं खाई। मुंह दिखागा? बोला ना मैंने नहीं खाई। भैया ये मुंह भरा हुआ। हाथ हटाओ, कुछ भी नहीं है। खाना जीना भी तो खाई थी मम्मा। ये भैया परेशान कर रहे हैं मेरे को। क्या हुआ भैया? और कुछ पूछना है आपको? वो किसना है